एक दिन आसमान से एक अजीब पत्थर गांव के करीब गिरता है। गांव वाले खौफजदा होकर वहां पहुंचते हैं तो देखते हैं कि पत्थर के अंदर से एक नन्हा चमकदार ड्रैगन निकलता है। लोग उसे खतरनाक समझकर डराकर गांव से भगा देते हैं। ड्रैगन अकेला जंगल में रहने लगता है और वक्त के साथ बड़ा और ताकतवर हो जाता है, मगर दिल से उदास रहता है। कुछ महीनों बाद गांव में शदीद तूफान और सैलाब आता है। हर तरफ तबाही फैल जाती है और लोग बेबस हो जाते हैं। इसी वक्त वही ड्रैगन वापस आता है। वो अपनी ताकत से हवाओं को रोकता है, पानी का रास्ता खुश्क करता है और गांव वालों को अपनी पीठ पर बिठाकर एक महफूज पहाड़ पर पहुंचा देता है। जब सब महफूज हो जाते हैं तो ड्रैगन खामोशी से वापस जाने लगता है, मगर उसकी आंखों में आंसू होते हैं। गांव वालों को अपनी गलती का एहसास होता है। वो इसे मोहब्बत से वापस बुलाते हैं और इसे अपना दोस्त और मुहाफिज बना लेते हैं।